सेक्शन 5 का टाइटल है ऑफ द इम्प्रेशंस ऑफ द सेंसेस एंड मेमोरी। ह्यूम इसके शुरू में कहता है कि वी हैव सेंसेशंस एंड दे इम्प्रेस अपॉन अस, और हमें हाईली थ्योरेटिकल स्पेकुलेशंस में घुसना पड़ेगा इन ऑर्डर टू एक्सप्लेन व्हाट इज़ डूइंग द इम्प्रेसिंग एंड हाउ इट डज इट्स इम्प्रेसिंग। इसलिए ह्यूम कहता है कि इन सेंस इम्प्रेशंस का अल्टीमेट कॉज तलाश करना हमारे बस की बात नहीं है। हम सिर्फ यहाँ पे उन एस्पेक्ट्स हमारी मेंटल लाइफ की उनको एक्सप्लेन करना चाह रहे हैं जो हम डायरेक्टली एक्सेस कर सकते हैं। So he does not regard these theoretical questions to be pertinent to his presentation, and we need only to rest with the fact that we may determine the truth or falsity of our perceptions by means of their coherence with each other. फिर ह्यूम डिस्टिंग्विश करता है मेमोरी को इमेजिनेशन से, और वो कहता है कि ये दोनों फैकल्टीज़ अपने सिंपल आइडियाज़ इम्प्रेशंस से बोरो करती हैं, और कोई भी इन इम्प्रेशंस के बियॉन्ड नहीं जा सकती फैकल्टी. So it cannot be that we may distinguish memory from imagination somehow in terms of simple ideas. अब जो मेमोरी है वो अपने आइडियाज़ की ओरिजिनल ऑर्डर और पोजीशन प्रिजर्व करती है, लेकिन इमेजिनेशन इन आइडियाज़ को ट्रांसपोज करता है और चेंज करता है एट इट्स ओन प्लेजर. तो ऐसे ज़ाहिर हो सकता है कि हम अपने इंप्रेशंस का ओरिजिनल ऑर्डर लें एज दे वर रिकॉर्डेड इन द मेमोरी, और हम इसको कंपेयर करें विद द रीअरेंज्ड ऑर्डर जो हमने अपनी इमेजिनेशन में ऑब्टेन किया. बट ट्राई फॉर योर सेल्फ, अगर आप रिकॉल करें दी सीरीज़ ऑफ इम्प्रेशंस दैट यू हैड और उसको कंपेयर करें टू हाउ योर इमेजिनेशन रीअरेंज दैम, तो ये कॉम्प्लेक्स आइडियाज़ इम्पॉसिबल लगते हैं टू ऑर्डर इन टू अ लीनियर सीरीज़. और जो इम्प्रेशंस आपको हासिल वो इतने ज़्यादा और इतने एल्यूसिव हैं कि दे आर क्वाइट डिफ़िकल्ट टू रिकॉल इन देयर फुल इंटायरिटी एंड देयर कंप्लीट क्लैरिटी. इसलिए ह्यूम कहता है कि आवर माइंड्स आर नॉट एबल टू डू दिस. वी कैन नाइदर डिस्टिंग्विश द मेमोरी एंड इमेजिनेशन बाय सिंपल नॉर बाय कॉम्प्लेक्स आइडियाज़. ह्यूम अब कहता है कि कोई क्वालिटेटिव डिफरेंस नहीं है बिटवीन द आइडियाज़ ऑफ द मेमोरी एंड द इमेजिनेशन, और डिफरेंस सिर्फ फीलिंग में है जो डिस्टिंग्विश करता है ईच फैकल्टी के आइडियाज़ को. और डिफरेंस ये है कि मेमोरी के जो आइडियाज़ होते हैं वो उनमें ज़्यादा स्ट्रेंथ होती है और उनमें ज़्यादा लाइवलीनेस होती है कंपेयर टू द इमेजिनेशन. रिमेंबर्ड आइडियाज़ बाज़ औक़ात इतने फीबल, इतने ऑब्सक्योर भी बन सकते हैं कि वो इमेजिन्ड आइडियाज़ हमें लगें, और उसी तरह इमेजिन्ड आइडियाज़ के अंदर इतनी फोर्स और इतनी विवेसिटी और लाइवलीनेस आ सकती है कि हमें वो मेमोरी के आइडियाज़ लगें, इस हद तक कि हम एक्चुअली बिलीव कर लें कि ये मेमोरीज़ हैं. अब अगर आप एक्सपर्ट लायर्स के बारे में सोचो जो एक्सट्रीम हद तक झूठ बोलते हैं और वो ख़ुद भूल जाते हैं कि उन्होंने किस किस चीज़ के बारे में झूठ बोला, और वो अपने ही लाइस से ख़ुद कन्विंस हो जाते हैं. उनको लगता है कि अच्छा ये जो मैंने झूठ बनाया है तो ये एक्चुअली मेरे साथ हुआ है. तो दैट इज़ वन ऑफ सच एग्जाम्पल्स. अब सेक्शन 6 का टाइटल है ऑफ द इन्फरेंस फ्रॉम द इम्प्रेशन टू द आइडिया, और ह्यूम यहाँ पर सवाल पूछता है, डू वी कंक्लूड दैट कॉजेज एंड इफेक्ट्स आर कॉन्स्टेंटली conjoined बिकॉज दे आर नेसेसरीली कनेक्टेड, और डू वी कंक्लूड दैट कॉजेज एंड इफेक्ट्स आर नेसेसरीली कनेक्टेड बिकॉज दे आर कॉन्स्टेंटली conjoined. हमने पहले नोट किया था कि सिर्फ दो ही रिलेशंस हैं जो हमें कॉजेज एंड इफेक्ट्स के बीच में मिलते हैं, और वो है कंटिग्विटी एंड सक्सेशन. बट हमारे फर्दर एनालिसिस के बाद हमने एक और रिलेशन अनकवर किया जो कि है कांस्टेंट कंजंक्शन. वी मेक इन्फरेंसेस फ्रॉम कॉजेज, और ये इन्फरेंसेस पॉसिबल हैं क्योंकि हम कॉजेज और इफेक्ट्स को कंसिडर करते हैं कि वो कनेक्टेड हैं नेसेसरीली, और उसी तरह हम एक्सपीरियंस करते हैं कॉजेज़ को एज बीइंग कॉन्स्टेंटली conjoined विद देयर इफेक्ट्स. तो यहाँ पे सिर्फ दो पॉसिबिलिटीज़ हैं रिगार्डिंग द कांस्टेंट कंजंक्शंस एंड नेसेसरी कनेक्शंस. इन दो पॉसिबिलिटीज़ के बारे में ह्यूम कहता है, द कांस्टेंट कंजंक्शन ऑफ कॉजेज एंड इफेक्ट्स, देयर रिपीटिशन associates ideas we already have in our mind, and they are associated in a way that does not add a new idea, for the idea of constant conjunction will be the same each time. Thus, some argue that as our senses show us in one instance two bodies or emotions or qualities in certain relations of success and contiguity, so our memory presents us only with a multitude of instances wherein we always find like bodies, motions or qualities in like relations. From the mere repetition of any past impression, even to infinity, there will never arise any new original idea, such as that of a necessary connection, and the number of impressions has, in this case, no more effect than if we confined ourselves to one only.
So in this case, it would seem that the objects are already necessarily connected. Our minds would then make the inference from cause to effect because of this necessary connection. However, the other possibility is that the necessity of the connection between cause and effect is a result of our making inferences from cause to effect. Because the necessary connection results from the inference, we obtain a new idea that was not inherently there between the impressions. For just because they repeatedly occur together does not thereby imply they must necessarily always forever occur together. ह्यूम यहाँ पर कह रहा है कि हमारा एनालिसिस सो फार सजेस्ट करता है पहली पॉसिबिलिटी को, जहाँ पे ऐसा लगता है कि वी डू नॉट ऐड न्यू आइडियाज़ व्हेन इन्फरिंग इफेक्ट्स फ्रॉम कॉजेज़. तो कॉजेशन जो है वो कंटिग्विटी, सक्सेशन और कांस्टेंट कंजंक्शन को इम्प्लाई करता है. एंड दिस अलाउज अस टू रीजन अपॉन द रिलेशंस. हेंस कॉजेशन ह्यूम के नज़र में एक फिलोसॉफिकल रिलेशन है.